चलो छोड़ो मेरा हाथ। अरे चुटकी क्या हुआ? चलो ऑटो भिखारी कहन के तुम्हारे पास है भी क्या? धत तेरे की जिंदगी। रोहन ने बाइक क्या खरीद लिया, उसके साथ चुटकी ने निकल पड़ी। धत तेरे की, आज क्या मेरा दिन ही खराब था। लग रहा है चुटकी को अपना औकात दिखाना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। एक बाइक बना के ही दम लूंगा। देखो यार, मेरे पास तो पैसा तो नहीं है, लेकिन मेरे पास दिमाग तो है ना। अपने दिमागों से एक मोटरसाइकिल बना करके तैयार करूंगा। बस भाई लोग, आप लोग सपोर्ट करो और एक लाइक भी कर देना। देखो इतना ज्यादा मेहनत करने के बाद आखिर में बाइक तो नहीं बना पाया, लेकिन साइकिल बना दिया। ये ना ही पेट्रोल से चलेगा, ना ही डीजल से, ना ही बैटरी से, ये चलेगा अपने पावर से। देखो यार, बहुत मजा आ रहा है चलाने में और साइकिल को देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। चलो जाते जाते अब तो एक लाइक कर दो।